रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़ियत से होंगे। माशाल्लाह वेट बकरियाँ दिखा रहा हूँ, मक्खी चीनी जो वेट में आ रही है सारी की सारी। और एक नंबर चीज़ यही होती है जो आपको दिखाते नहीं है मेरा दोस्त, सारी की सारी वेट में आ रही है। बनने वाली चीज़, इसका नकोड़ा भी फेस भी चेक कर लें। टोटल नहीं बकरियां 8 बकरियां हैं, ज़्यादा तादाद में बकरियां नहीं है। बनने वाली चीज़ है। अगर आप दोस्तों को ज़्यादा भी जानवर चाहिए आपको मिल जाएगी माशाल्लाह। पहले सुए वाली और दूसरे सुए वाली यंग बकरियां, आप वीडियो मुकम्मल देखनी होगी, आपको सारी मालूमात इसी वीडियो के अंदर मिलने वाली है माशाल्लाह। पहले सुए वाली और दूसरे सुए वाली यंग माशाल्लाह, पहले सुए वाली और दूसरे सुए वाली आपको कोशिश करता हूँ एक एक भी चेक कराता हूँ। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी होगी। रेट आपको इंतहाई मुनासिब देने वाला हूँ। जो खुश नसीब हुए फ़ायदा उठाएंगे जल्द ही जल्द, और जब भी वीडियो देखें जल्द ही जल्द रब्ता करें, ये जीना आपको मिल जाएंगी। बाकी हर किस्म के जानवर भी मौजूद होते हैं अबू बकर गोड फार्म से। आप बीतल, अबलक और टैडी बर्बरी और पहले सुए वाली बकरियां और पट्ठे आपको चाहिए 2024 की कुर्बानी के लिए, अगर बकरे चाहिए आपको मिल जाएंगे। ये है मुंह से 2 दांत और 4 दांत, ठीक है मेरा दोस्त। पहले सुए और दूसरे सुए वाली, कोई इसमें तीसरे सुए वाली नहीं है, कोई चौथे सुए वाली मेरा दोस्त। टोटल जो है ना 8 बकरियों के, अगर ज़्यादा भी आप दोस्तों को चाहिए मिल जाएंगी, कम भी चाहिए मिल जाएगी। अगर इसमें 2 चाहिए, 1 चाहिए, उसका स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं, वो भी आपको मिल जाएंगी। अगर कार्गो भी चाहिए, जिस शहर में कार्गो चाहिए मिल जाएंगी आपको। ये चीज़ें आपको कोई कोई दिखाता है, और अगर कोई दिखाता ये उसका डिमांड करता है 1,10,000 1,20,000। मैं आज आपको रेट इंतहाई मुनासिब देने वाला हूँ माशाल्लाह। मेरा रेट भी इंतहाई मुनासिब होंगे। इधर देरा गाजी खां में बड़ा फार्म जो है अबू बकर गोड फार्म है, जिसको पता चलता है मक्खी चीनी ब्रीड का, ठीक है मेरा दोस्त। माशाल्लाह ये वेट मक्खी चीनी है और बनने वाली चीज़ है। टोटल जो है ना 8 का सेट है, और इंतहाई कम वीडियो होगी इंशाल्लाह, और वीडियो मेरी पूरी देखनी होगी, ठीक है मेरा दोस्त। ये जो है ना 2 दांत 4 दांत है, सारी बकरियां प्रेग्नेंट है, इसमें कोई खाली नहीं है, कोई ऐब नुक्स वाली नहीं है, सारे के सारे पाक साफ जानवर हैं। टोटल 8 बकरियां हैं, बनने वाली चीज़ है। और अगर ये 2-2 बच्चे दे देगी 2 महीने के बाद, 1-1.5 महीने के बाद ये 1.5 लाख की आगे सेल होगी माशाल्लाह। इसका दूध जो होता है 2-2, 2.5, 3-3 लीटर बच्चों से अलावा दूध होता है। ये जो है ना गर्मी सर्दी भी बर्दाश्त करती है, भूख प्यास भी बर्दाश्त करती है। ये कोई छोटी बकरी नहीं है। अभी ये चेक कर लें, पहले सुए वाली बकरियां हैं, इतना बड़ी हैं, और दूसरे सुए वाली है, इसमें पहले सुए वाली है। कोई इसमें तीसरे सुए वाली नहीं है, कोई चौथे सुए वाली नहीं है, ठीक है मेरा दोस्त। आप एक बार जब भी देरा गाजी खाएँ तो अबू बकर गोड फार्म का विज़िट किया करें। आपको जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगे, इंतहाई मुनासिब मिलेंगे। और दूसरे फार्म भी आप चेक किया करें, अबू बकर गोड फार्म भी चेक किया करें, जहां से आपको मुनासिब मिले वहां से ख़रीद कर लिया करें माशाल्लाह। ये टोटल 8 का सेट है, बड़ी हैवी बकरियाँ हैं। ये 3-3, 4-4 बच्चे देने वाली यही नस्ल है माशाल्लाह, और एक से बढ़कर एक चीज़ है। और आपको जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए मिल जाएंगे। और आप, मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सअप भी कर सकते हो। मैं आपको पहले अगर कार्गो चाहिए, लाइफ जानवर दिखाऊंगा, जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए, ठीक है मेरा दोस्त। फिर आपको बैंक अकाउंट में पेमेंट करनी होगी, फिर मैं यहाँ से कार्गो करूँगा। अगर खुद आना चाहो, मेरी लोकेशन देरा गाजी खान, चुंगी नंबर 5, जहाँपुर रोड, ठीक है मेरा दोस्त। जहाँपुर रोड के ऊपर ही मेरा फार्म है, बड़ा फार्म है अबू बकर गोड फार्म, और जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए मिल जाएंगे माशाल्लाह। ये वेट मक्खी चीनी जो होती है कम होती है, और दिखाते भी कम है, ठीक है मेरा दोस्त। अगर डिमांड करते हैं, इसकी डिमांड करते हैं 1,10,000 1,20,000, मैं आज आपको ये लाट देने वाला हूँ 50,000 के हिसाब से माशाल्लाह। आप बकरियां भी चेक करें, बड़ी हैवी बकरियां, कोई इसमें छोटी बकरी नहीं है। और आपको गब्बन की भी गारंटी दूंगा, लेग पर करा दूंगा। अगर कोई बकरी भी खाली होगी, जहां से भी पहुंची होगी, फिर वहां से वापसी होगी, ठीक है मेरा दोस्त। ये जो है ना गब्बन की मेरी गारंटी होगी। टोटल 8 का सेट है, और जल्द ही जल्द रब्ता करेंगे, ये जानवर आपको अबू बकर गोड फार्म से मिल जाएंगे। अगर 1-2 दिन में खुद आना चाहो तो टोकन भी आना लगवा के ये लाट आप रुकवा भी सकते हो। बाकी ठीक है मेरा दोस्त। अगर 2024 की कुर्बानी के लिए बकरे चाहिए, भेड़ें चाहिए, मुंदरे चाहिए, वो भी आप दोस्तों को मिल जाएंगे इंशाल्लाह, मुनासिब मिलेंगे। और देरा गाजी खां में जो मंडी होती है, बुध हफ्ते वाले दिन मंडी भी होती है, हम वहाँ से भी ख़रीद करा देते हैं। अगर फार्म से जानवर पसंद नहीं आते, हम मंडी से ख़रीद करा देते हैं।
हमारा 300 रुपये जानवर का इनाम होता है। आपकी सोच से भी 4-5 हज़ार कम करा देंगे। ऐब नुक्स वाला जानवर भी आपको नहीं लेने देंगे। आप पेमेंट बिल्कुल ना लेके मंडियों पे ख़रीद करते हो, हमारी पैसे से ख़रीदारी करें। जब ख़रीदारी मुकम्मल हो जाए फिर पेमेंट अकाउंट में करा दें। माशाल्लाह ये आपको 50 हज़ार के हिसाब से मिलेगी। ये 8 बकरियाँ, ठीक है मेरा दोस्त, आपको कोई भी नहीं देगा। ये बकरियां भी चेक कर लें, बड़ी हैवी बकरियां हैं और वेट मक्खी चीनी जो होती है कम होती है। अगर कोई दिखाता ही है उसकी डिमांड करता है 1,20,000 1,10,000। ठीक है मेरा दोस्त, आज आपको ऑफ़र मैं देने वाला हूं और ये 50 हज़ार के हिसाब से 8 बकरियां आपको मिलेगी। कार्गो भी हो जाएगी जिस शहर में आप कार्गो मंगाना चाहो। अगर ख़ुद आ जाओगे तो अच्छी बात है, एक बार ख़ुद हमारे फार्म का विज़िट करें, आपको पता चल जाएगा, फिर जो है ना कार्गो मंगाते रहें। ठीक है मेरा दोस्त, मैं आपको चला फिरा के आपको दिखाता हूँ, फिर जो है ना वीडियो ख़त्म करते हैं। ठीक है मेरा दोस्त, आप जल्द ही जल्द रब्ता करेंगे, ये जानवर अबू बकर गोट फार्म से मिल जाएंगे। मैं आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी। इस वीडियो में इजाज़त चाहते हैं, अगली वीडियो में जल्द मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।